সময়টা মনে হচ্ছে খুব একটা ভালো যাচ্ছে না একদিকে ভোট ভোট করে ঘরে বাইরে মুখ হচ্ছে তার ব্যবসা টাকা পয়সা সেটাও ঠিক জায়গায় নেই চীনের সঙ্গে সম্পর্কের ইকুয়েশনটা বদলে যাচ্ছে অতিরিক্ত পাক জন্য এই পরিস্থিতিতে শনিবার ঢাকার শাহজালাল আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরে আগুন লেগে যায় আর সেখানেই ইউনুসের যেন পরমাণু স্বপ্নের ছাই পড়ল বাংলাদেশ আপ কি সোচ হ্যাঁ बांग्लादेश को आप कभी भी तोड़ नहीं सकते इंडिया वालों जरा गौर से सुनो कान खोल कर सुन लो आप कहते हो कि बांग्लादेश 100 साल पीछे चला गया है बांग्लादेश का ख्वाब चकना चूर हो गया है बंगला ये जो धमाका हुआ है ढाका एयरपोर्ट में हजरत शाह जलाल एयरपोर्ट में इससे बांग्लादेश टूट चुका है इससे ये हो चुका है वो हो चुका है और प्रोफेसर मोहम्मद यूनस अब खत्म हो चुका है ये मत सोचना बांग्लादेश इनशाला अजीज अपने पांव पर पहले भी खड़ा था और अब भी खड़ा होकर दिखाएगा आप कहते हैं रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट का सामान था वो खत्म हो चुका है एटमी पार्क बनने का इनका जो खाब था वो चकनाचूर हो चुका है ये आप कह रहे हैं याद रखना तो भक्तों की ये सोच है लेकिन ये बांग्लादेशी एक बड़ी कौम है याद रखना बंगाली ये जो आप कहते हैं उसके उलट कर कर दिखाते हैं असल दोस्तों मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एहसान रियक्शन मैं उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे एंजॉय करते होंगे मजे में होंगे और फिट फाट होंगे दोस्तों आपको बताएं कि आज एक तो बंग्लादेश और वेस्ट इंडीज का दूसरा ओडीआई मैच भी है अगर बांग्लादेश ये मैच जीतता है तो फिर याद रखियेगा बंग्लादेश सीरीज जीत जाएगा और वेस्ट इंडीज ये सीरीज हार जाएगा लेकिन टॉपिक की तरफ आते हैं अपने के जो आग लगी है ढाका एयरपोर्ट में शाहजलाल एयरपोर्ट है ये ढाका में कार्गो विलेज एरिया ये बनता है वहाँ पर जो आग लगी है और बड़ा नुकसान हुआ है वन बिलियन यूएस डॉलर का नुकसान हुआ है लेकिन अब जो इंडियन मीडिया है वेस्ट बंगाल का मीडिया वो ये आरोप लगा रहा है वो ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि देखें भाई यहाँ पर तो जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो रशिया बना रहा था बांग्लादेश में वो उसका कुछ नुकसान हुआ है यानी उनका सामान था रेडी टू मूव का सामान था अब वो जाया हो चुका है बांग्लादेश एक एटमी मुल्क बनना चाहता था एक न्यूक्लियर पार बनना चाहता था वो उसकी वो जो उनकी सोच थी यानी वो अब ऐसा नहीं होंगे ये कहना है इंडियन मीडिया का वेस्ट बंगाल का यानी देखें किस तरह से ये लोग खुश हो रहे हैं अंदर ही अंदर किस तरह से बांग्लादेश का नुकसान हुआ है इनके अंदर खुशी की लहर दौड़ चुकी है अब लोग ये भी सवाल उठा रहे हैं क्या ये सब कुछ हिंदुस्तान ने करवाया है क्या ये सब कुछ रॉ ने करवाया है दोस्तों ये आपने भी कमेंट सेक्शन में बताना है क्या ये सब कुछ क्या रॉ ने नहीं करवाया क्या ये सब कुछ आ ये जो आप अपनी आंखों से देख रहे हैं ये किसने करवाया है दोस्तों ये आपने बताना है कमेंट सेक्शन मुझे लग रहा है ये इंडिया ने करवाया है मुझे लगता है ये अवमी लीग ने इंडिया के साथ मिलकर शेख हसीना ने करवाया लोग कह रहे लोग कह रहे हैं ना

ব্যবসা টাকা পয়সা সেই দিকটাও ঠিক জায়গায় নেই চীনের সঙ্গে সম্পর্কের ইকুয়েশনটা বদলে যাচ্ছে অতিরিক্ত পাক প্রীতির জন্য এই পরিস্থিতিতে শনিবার ঢাকার শাহজালাল আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরে আগুন লেগে যায় আর সেখানেই ইউনুসের যেন পরমাণু স্বপ্নের ছাই পড়ল বিমানবন্দরে ধ্বংস হলো পরমাণু সরঞ্জাম এখন প্রশ্ন হলো এর নেপথ্যে কি বড় কোনো প্ল্যান রয়েছে জানা গেছে বিমানবন্দরে আগুন লাগার জেরে রাশিয়া থেকে আনা আঠারো টন সামগ্রী পুড়ে ছাই হয়ে গেছে আসলে পাবনা জেলার ঈশ্বরদ্বীপ রূপপুরে দুই ইউনিটের পারমাণবিক বিদ্যুৎ কেন্দ্র তৈরি করছে মোহাম্মদ ইউনুসের অন্তর্বর্তীকালীন সরকার প্রথম ইউনিট থেকে ডিসেম্বর মাস থেকেই বিদ্যুৎ উৎপাদন হওয়ার কথা ছিল কিন্তু এবার তা সেই সময়ের মধ্যে চালু হবে কি না তা নিয়ে প্রশ্ন উঠল আপনাদের সেই ছবিটা আগে দেখাই দেখুন আপনারা স্ক্রিনে সেই ছবিটা দেখতে পাচ্ছেন ढाका एयरपोर्ट है कार्गो विलेज एरिया वाली साइड है जहाँ पर आपको पता है कि बहुत ज़्यादा सामान होता है और वहाँ पर बताया जा रहा है कि वन बिलियन यू डॉलर का नुकसान हुआ है कुछ सामान वेस्ट बंगाल मीडिया के मुताबिक अकॉर्डिंग टू तो इंडियन मीडिया कि भाई यहाँ पर कुछ जो न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए कुछ सामान था वो भी जल गया है वो भी खाक बन चुका है तो बांग्लादेश तो भाई सौ साल पीछे चला गया इंडियन कह रहे हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं ये हो सकता है इंडिया का हाथ তার মধ্যে এই অগ্নিকাণ্ড রূপপুর পারমাণবিক বিদ্যুৎ কেন্দ্রের কাজটা একেবারে থমকে দিয়েছে জানা গেছে বিমানবন্দরে যে দিকে এই আগুন লেগেছিল সেখানে রাখা ছিল রাশিয়া থেকে আনা পণ্যগুলো রূপপুরের পারমাণবিক কেন্দ্র তৈরির জন্য রাশিয়া থেকে বৈদ্যুতিক সরঞ্জাম আনা হয়েছিল যে সংস্থা বিমানবন্দরে আমদানি হওয়া পণ্য খালাসের কাজ করে তার আধিকারিক বিপ্লব হোসেন জানান ছ দিন আগে রাশিয়া থেকে আনা প্রায় আঠেরো টন বৈদ্যুতিক সামগ্রী এসেছিল ঢাকা বিমানবন্দরে তিনি আরও জানান এই পণ্যগুলি খালাস হওয়ার জন্য পরমাণু শক্তি কমিশন থেকে নো অবজেকশন সার্টিফিকেট নিতে হয় ওই প্রক্রিয়ায় দেরি হওয়ার কারণে গত বৃহস্পতিবার পণ্য পর্যন্ত খালাস করা যায়নি রবিবার সেগুলি খালাস হওয়ার কথা ছিল কিন্তু তার আগেই সব পুরে খাক জানা গেছে এই অগ্নিকাণ্ডে একশো কোটি ডলারের জিনিস নষ্ট হয়ে গেছে তবে এই নিয়ে সরকারিভাবে কিছুই জানানো হয়নি এই অগ্নিকাণ্ডের জেরে বিমানবন্দর সাময়িকভাবে বন্ধ হয়ে যায় এবং অনেক উড়ান বাতিল বা স্থগিত হয় नियंत्रण में आगु नियंत्रणते तो दमकल इंजिन पास सेना और सीमांतरक्षी के काज करते हैं हाँ। स्थानीय समय रात नौटा दिखे आगु नियंत्रण में आसे तो, तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखी है किस तरह से जो वेस्ट बंगाल का मीडिया है वो इसके ऊपर बात कर रहा है कि ये सब तब हो रहा है जब पाकिस्तान के साथ ताल्लुक बेहतर हो रहा है इंडिया के साथ ताल्लुक जो रिश्ता है रिलेशन है वो खराब हो रहा है अमेरिका के साथ बांग्लादेश का जो रिश्ता है वो बेहतर हो रहा है और जब जेट एन सी चाइना से बांग्लादेश इंपोर्ट कर रहा है तब ये सब कुछ हुआ है यानी ये वो कह रहे हैं कुछ नॉर्मल नहीं है इसके पीछे कुछ ना कुछ ज़रूर है कुछ कुतें हैं जो प्रोफेसर मोहम्मद यूनस को नाकाम देखना चाहती हैं वो कौन सी कुतें हैं दोस्तों सो सबको पता है वो हिंदुस्तान की हैं वो हिंदुस्तान खुद है वो इंडिया है इंडिया चाहता है बांग्लादेश डिस्टेबल हो इंडिया चाहता है कि ऐसी हुकूमत बांग्लादेश में आए जो हमारे आगे घुटने टेके जी हजूरी करे जैसे हम कहें वैसे करें जैसे शेख हसीना करती थी जिस तरह से उसने बांग्लादेश की एयरफोर्स को मजबूत नहीं होने दिया कोई अच्छा विमान परचेज नहीं होने दिया इसी तरह वो चाहती हैं कि कोई हुक्मरान आए इसी तरह का लीडर आए जो हमारी बात मान कर चले ये है असल में दोस्तों स्टोरी जो मैंने आपके सामने रखी है तो दोस्तों आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में बताइएगा कमेंट सेक्शन में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आइकन भी प्रेस कर दें मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज